कब्र से आती आवाज एक सच्ची घटना है जो मध्य प्रदेश में घटी जब रात को दोस्त कब्रिस्तान घूमने गए। रवि ने एक पुरानी कब्र पर पत्थर मारा और मजाक में कहा, अगर कोई है तो सामने आ। अचानक कब्र से धीमी आवाज आई, तुमने बुलाया? सब दोस्त भाग गए लेकिन रवि वहीं खड़ा रहा। अगली सुबह रवि तेज बुखार में पड़ा था और बड़बड़ा रहा था, वो मुझे लेने आ रहे हैं। 3 दिन बाद उसकी रहस्यमयी मौत हो गई और उसी रात उसकी कब्र से फिर वही आवाज आने लगी। अगर आप ऐसी गलती नहीं करना चाहते तो लाइक और सब्सक्राइब कर दो। यह कहानी एक चेतावनी है कि कब्रिस्तान में मस्ती करना कभी कभी खतरनाक हो सकता है।